हेलो गाइस, वेलकम टू स्पेशल एजुकेशन। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि आपके पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट का टाइपिंग टेस्ट होने वाला है, तो उसी से रिलेटेड काफ़ी लोगों को कुछ डाउट है, तो उसके बारे में हम बात करेंगे। ठीक है, जो मोस्ट कॉमन क्वेश्चन जो सबके आ रहे हैं बार बार, उसी का मैं आप लोगों को रिप्लाई करूंगा। तो सबसे पहला डाउट जो सबसे ज़्यादा कॉमन है और इसका आंसर भी लाइक मैक्सिमम लोगों को पता होगा, फिर भी मैं बता रहा हूँ कि सारे यही पूछे कि सर टाइपिंग टेस्ट कब होगा, टाइपिंग टेस्ट कब होगा। तो भाई, टाइपिंग टेस्ट जब आपका रिजल्ट आया था उसमें साफ साफ लिखा होगा कि आपका टाइपिंग टेस्ट या तो मार्च में होगा या अप्रैल में होगा। तो मोस्ट प्रोबेबली आपका अप्रैल के फर्स्ट वीक में हो सकता है या फिर मार्च के लास्ट वीक में आपका टाइपिंग टेस्ट हो सकता है। इसके अलावा जो क्वेश्चन आया है कि सर जो आपका बैक स्पेस है वो अब अलाउ होगा या नहीं होगा, तो दोस्तों बैक स्पेस आप लोगों का अलाउ है, आप जितनी मर्जी बात प्रेस करना, बैक स्पेस आप लोगों का अलाउ होगा। ठीक है, लेकिन ज़्यादा गलती करोगे, बार बार बैक स्पेस करोगे तो आपकी खुद की ही स्पीड कम होगी। ठीक है, इसके अलावा एक दो क्वेश्चन पूछे गए थे लाइक कि कितने पैराग्राफ दिए जाएंगे आपको टाइपिंग टेस्ट में। तो दोस्तों टाइपिंग टेस्ट में 2, 3 या 4 पैराग्राफ भी हो सकते हैं। ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है कि एक ही पैराग्राफ दिया जाएगा और उसको देख के आपको टाइप करना है। तो 2, 3 या 4 पैराग्राफ दिए जाएंगे और आपको एक पेपर दिया जाएगा। ठीक है, एक पेपर दिया जाएगा, उस पेपर से देख के आपको टाइप करना होगा। ये भी कुछ डाउट था कि सर पेपर से टाइप करना होगा या स्क्रीन टू स्क्रीन करना होगा, तो पेपर टू स्क्रीन आप लोगों को टाइप करना होगा। ठीक है, और एक जो कॉमन आया कि टाइपिंग की प्रैक्टिस कहाँ से करें, तो दोस्तों टाइपिंग की प्रैक्टिस करने के लिए आप लोग, अगर आपकी स्पीड ठीक ठाक है, आप लोगों ने पहले टाइपिंग कर रखी है, तो आप घर पे प्रैक्टिस कर सकते हो। अगर आपकी स्पीड बिल्कुल ही जीरो है, कभी टाइपिंग नहीं की, तो सही बोल रहा हूँ, रिस्क मत लेना, इस बार सीधा कोचिंग लग जाओ, क्योंकि बहुत अच्छा चांस है। बिल्कुल 0%, 1% भी रिस्क मत लेना, कोचिंग लग जाओ अगर आपकी टाइपिंग स्पीड नहीं है। हाँ, अगर ठीक ठाक टाइपिंग है तो आप लोग घर पे टाइपिंग की प्रैक्टिस कर सकते हो, क्योंकि इनफ टाइम है अभी आपके पास। और आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके उसका प्रिंट आउट निकाल लेना। उसकी आपको टाइपिंग की प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि सेम उसी पैटर्न पे आप लोगों को पीडीएफ फाइल मिल जाएगी, 600 से 700 वर्ड का पैराग्राफ मिलेगा और टाइमर लगा के 10 मिनट का आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है। और जो मैंने पिछली वीडियो में फॉर्मूला बताया था, उस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग आप लोगों को अपनी स्पीड कैलकुलेट करनी है, मिस्टेक्स वगैरह सारी माइनस करके। ठीक है, तो आप लास्ट वीडियो देख लेना। इसके अलावा कि लोगों को क्वेश्चन आ रहे थे कि सर कीबोर्ड कौन सा यूज़ करें, तो मैं बोलूँगा कि आपको सॉफ्ट कीबोर्ड मिलेगा। ठीक है, मोस्ट प्रोबेबली आपको सॉफ्ट कीबोर्ड दिया जाएगा। और आपको प्रैक्टिस कौन से कीबोर्ड पे करनी है, ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहा था कि सर कौन से कीबोर्ड पे प्रैक्टिस करें, तो जेब्रोनिक मैक्सिमम कोई भी कीबोर्ड मिल सकता है, लेकिन अगर मैं सजेस्ट करूँगा तो जेब्रोनिक जो कीबोर्ड है इस पर आप लोगों को प्रैक्टिस करनी चाहिए। ठीक है, क्योंकि पता है क्या होता है, जब हम टाइप करते हैं तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है, कोई अगर हम की प्रेस करते हैं तो उसके साथ वाला साथ में प्रेस हो जाता है। तो ऐसे कीबोर्ड पर ज़्यादा प्रैक्टिस करना। ठीक है, और मोस्ट प्रोबेबली अगर आपके पास जेब्रोनी का कीबोर्ड है तो आप उस पर भी प्रैक्टिस कर सकते हो। और इसके अलावा आया था कि मार्क्स कब आएंगे। हाँ, सबसे ज़्यादा यही क्वेश्चन आ रहा है कि सर मार्क्स हमारे कब शो होंगे। ठीक है, क्योंकि दोस्तों मार्क्स अभी तो आपके नहीं शो होंगे, मार्क्स आपके टाइपिंग टेस्ट के बाद ही शो होंगे। जब आपका टाइपिंग टेस्ट हो जाएगा उसके बाद रिजल्ट आएगा, उसके बाद आपको फाइनल मार्क्स शो होंगे, मार्क्स अब शो नहीं होंगे आपको। ठीक है, क्योंकि लास्ट जो पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट का अभी आपका चंडीगढ़ रीजन का एग्जाम हुआ था, उसमें भी सेम यही प्रोसीजर था। तो ये कुछ डाउट थे। इसके अलावा भी आप लोग के अगर कुछ डाउट है तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। आई होप वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी तो लाइक कर देना, और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप लोगों को लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप मटेरियल डाउनलोड कर सकते हो टाइपिंग टेस्ट का। और बहुत अच्छा मटेरियल है, सेम वही पैटर्न पर है, वो डाउनलोड करके आप लोग प्रैक्टिस कर लेना। और जो लोग भी कैंडिडेट्स पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।